हेलो। ओके, नाउ आई एम ऑडिबल ना? यस सर, ओके, देयर इज सम टेक्निकल इश्यू रिलेटेड टू यस माइक। सर, यस ओके सर, यस सर। ओके, कोई बात नहीं। काफ़ी बच्चे ज्वाइन हो गए ड्यूरिंग द पीरियड। ओके, 46 है, 90 आई थिंक 95 या 97 की क्लास में ओनली 46। ओके, तो लेट्स स्टार्ट अवर लेक्चर। तो टुडे विल स्टार्ट। ओके, ओके, नाउ यू कैन व्यू द सिलेबस रिलेटेड टू एसआई। ओके, तो टुडेज टॉपिक इज नेल्सन्स 10 ह्यूरिस्टिक विथ एग्जांपल ऑफ इट्स यूजर इट्स यूज ह्यूरिस्टिक इवोल्यूशन। तो आई विल शो यू द सम स्टार्टिंग डिटेल्स रिगार्डिंग दिस नेल्सन 10 ह्यूरिस्टिक्स एंड शॉर्ट इन्फो अबाउट ह्यूरिस्टिक इवोल्यूशन। देन वी विल गो टू चेक दैट वेर यू कैन रीड दिस नेल्सन्स 10 ह्यूरिस्टिक एंड देन वी विल गो टू इंटरनेट फॉर मोर डिटेल अबाउट दिस 10 ह्यूरिस्टिक्स। ओके, विथ एग्जाम्पल। एंड सो लेट्स स्टार्ट। एंड आई विल ऑल्सो शो सम हिस्ट्री रिलेटेड टू एसआई। ओके, आफ्टर द लेक्चर। तो लेट्स स्टार्ट विद अवर लेक्चर। ओके, सो वी विल गो टू अवर टॉपिक हियर। वी हैव ऑलरेडी कवर्ड दिस नॉर्मन सेवन प्रिंसिपल। ओके, नाउ एवरी टाइम व्हेन यू विल ज्वाइन देन फॉलो दिस ऑनलाइन कोड ऑफ कंडक्ट्स। ओके, सो फर्स्ट म्यूट योर माइक। ओके, एंड ओनली फॉर यू कैन अनम्यूट योर माइक फॉर कन्वर्सेशंस। देन पोस्ट योर क्वेरीज इन चैट। ओके, देन डू नॉट क्लिक ऑन आई एम प्रेजेंटिंग बटन। ओके, बी केयरफुल अबाउट दिस बटन। देन सेट योर नेम व्हेन ज्वाइनिंग एंड अवॉइड एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी ड्यूरिंग द सेशन। ओके, सो ओके, यू कैन सी हियर एससीआई माइंड मैप I have created, but with little information. Okay, here is SCI as a root node, and there is connected fields related to computer science, ergonomics, graphics, psychology, software design. As already we have discussed about this SCI. Okay, and then there is it is a subfield of ubiquitous computing. Okay. And then there is a computer engineering use of you can say use of SCI in computer engineering. Okay, so there are various use. So I will not throw here, but in next slide you will see. Okay, then there is an area for research and development in SCI. So it's also related with history and current scenario for SCI, where we use SCI, and we will show. We will see this use of SCI in our Norman's 10 heuristics with example. Okay, so here is the okay. Now this is the SCI mind map and this is the concept map. So both are same. You can consider the mind map and concept map as same. Okay, so again here is SCI as a root node, and you can see there are different fields. Okay. Earlier I have mentioned few fields here, all the fields related to SCI like technical communication, branding, graphics arts, software design, everywhere you can use SCI. Then there is a sub area. Okay, then emerged in the, it will develop in 1980s. Okay, then cognitive science engineering. Okay, so there is a people's concepts, skills, visions. Okay, then leads to good design for easy to learn and easy to use. Okay, then usability, already you know about usability and open-ended concept, and then user experience for efficiency, simplicity.
okay, and need, and then there is interactions for computer, human, mobile devices, devices in vehicle and coffee shops, okay, and then again this SCRE is sub areas related to ubiquitous computing, mobile computing, geospatial IS, so GIS, okay. You can go for if someone interested in space technology and engineering, they can go for GIS also, okay. Then distributed systems, and then sensor networks. So I the purpose of showing this concept map is where is the SCI, okay, in our daily life, okay. You can imagine then you are always interacted with this SCI concepts, okay. So now Nelson's 10 heuristic principles, okay. There are 10 principles we will discuss in detail in our next online, okay, online content, okay. So first start with the visibility of system status. It means it shows the system response, something or you can say a response related to use of that interface, okay. It will give some response, so it shows some status, okay. It shows some state to user that it is where it is, or what is the next step, okay. Then match between system and real world, okay. Match between system and real world, so user will interact with the system also and the real world, so it will give some it will explore more useful way to use that SCI, okay, interface. And then user control and freedom. So as you know that you users always want to freedom to control some systems, okay, with their own way. Then next, standards. So there's there should be a continuous for follow up or follow the rules. Okay, as standards, so always user interact with some defined rules, and user can make their own rules to follow or to perform some tasks. Then error prevention, okay, so error prevention is important. There should be a reply from system that there is error if the wrong button or wrong options is selected, okay. Then recognition rather than recall. Okay, always recognize what the user did or want to do with systems or some you can say software process, okay. Then you can say it's a reply with some good reply, okay. Recognition should be good. Then flexibility and efficiency of use. So system may be system should be efficient and flexible for user, that they can easily use that system, okay, or interface. Then aesthetic and minimalist design. It is user friendly design, okay. It should be user friendly design, so user can minimize their interaction with that system. Only some options will be given and the process will be completed easily. Then help diagnosis and recovery from errors. So all you know that about all softwares provide helps, okay, and also they provide some diagnosis steps to recovery from the errors, okay, and always system should be recover from errors. Then next last one, 10th, is documentation and help. So already we have discussed that there is a help, okay, help options and some documentation to for user or for experts, so they can develop or they can use efficiently that system, okay. So the about 10 principle of Nelson's serve as a checklist in evaluating and explain problems for the heuristic evaluator while auditing an interface or a product. So these 10 heuristics will be used to design a proper a user interface for system software or hardware related, okay. Now before going to Nelson's 10 heuristic principles with example, we will see some examples here also. So visibility of system status, okay, so it's related, it gives some informations to user
what is the state of that system. So you can see here a traffic signal. It provides when to go and when to stop, okay, and when to ready. And again, next one is match between system and real world. So users should be capable of using that interface in their own way, okay. Then user control and freedom. So that interface must be user friendly, so they can freely use that device or system or interactions or software interactions or interface easily. Then consistency and standard, okay. Continuous development needed, continuous rules will be defined for the user, or you can say for the system. Then error preventions, okay. Then recognition rather than recall, okay. You have to give some directions to user so they can go in right way, okay. Then flexibility and efficiency of use, both are most important part of this 10 heuristics and our SCI or interface, okay. Then aesthetics and minimalized design should be correct and user friendly, help users with errors, and then help and documentation, okay. And so what is heuristic evaluation? Okay, so heuristic evaluation is a methodological procedure to check user interface for usability problems. And once a usability problem is detected in design, they are attended as an integral part of constant design processes. Okay, the usability problems are again used in design and always the part of that design process. And heuristic evaluations method includes some usability principles. Already we have studied about that usability principles and used in used according to Nelson's 10 usability principle. Okay, so there is this is the short intro about that heuristic evaluation and Nelson's 10 heuristic evaluation. Okay, now we will go to the next part where you can read these details. Okay, so our book is SCI related to book. I will show, okay, this one, human computer interface, okay. And then you have to go to here 362, okay, here you can go 362, no sorry, I have to search again, okay, Nelson, yeah, we'll 1 minute. Any issue regarding that I have already discussed here, they can reply. Okay, 1 minute. Okay. No issue. Okay, so I have to go again here. I think the page is 362 or it's showing here.
Okay, it will get now. There is spelling mistake. Okay, what is going here? Okay, I am writing wrong spelling. Heuristics. Okay. Now it will. No, what is the problem? Okay, now here. So this is the chapter related, chapter 9. Okay, so here is the topic 9.3. okay, so you can read about this heuristic evaluation and heuristic for Nelson's 10 heuristic here. Okay, so I will not go for this theory. We will go to our online example. Okay, so now okay, give some reply. Okay, आवाज नहीं आ रही है. एनी प्रॉब्लम रिलेटेड टू वॉइस? एम आई ऑडिबल? अच्छा, आ रही है ना. तो ये कुछ बच्चे हैं जिनको, डेविड को नहीं आ रही है आई थिंक. ठीक है, ठीक है. ओके, सो टॉपिक आज का हार्ड नहीं है, इजी है. सो अब बुक से तो बहुत पढ़ लिया है, तो अभी हम ऑनलाइन देख लेते हैं जहाँ पे हमको थोड़ा सा डिटेल मिल जाएगा और यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज द टॉपिक. ओके, ह्यूरिस्टिक 10 क्या, कहाँ पे यूज, आप डेली लाइफ में उसको यूज कर रहे हैं, बट आप उसको कहाँ पे यूज कर रहे हैं. ठीक है, तो अगेन हियर इज. ओके, सो 10 यूजेबिलिटी ह्यूरिस्टिक्स विथ एग्जाम्पल्स. दिस इज द नेल्सन्स 10 ह्यूरिस्टिक्स, ऑलवेज यूज इन यूआई डिजाइन. ओके, सो here is the example in starting. There is a ticket related to airplane. Okay, so user experience is a qualitative metric subject to manufacturers and always evolved this discipline and for users, and it applies for great user experience. Okay, so it provides user experience on digital platforms and evaluate that user experience on the basis of that here 10 Nelson's 10 heuristics. Okay, so this heuristics 10 heuristics are important for evaluating the user requirements also, and it will reflect in usability engineering. Okay, it will reflect in usability engineering. So first is visibility of system status. Okay, so you can see here some theory. So we have to not to read this theory, but we have to understand. Okay, so when we are working on a third party API for image cropping in our some applications, tutors web applications. Okay, so
according to the author, when the user uploads an image for cropping, he she needs to wait until the image appears on screen with the square box. Okay, users have to wait for some reply from the software, and depending on internet speed, this load time varies for many users. ठीक है, तो अभी जैसे मेरा भी प्रॉब्लम था थोड़ा इंटरनेट जो इश्यू था उसके रिगार्डिंग, देन अगेन आपका जो डिवाइस है, जो भी इंटरेक्शन डिवाइस है, जैसे ऑडियो हो गया, ओके, देन आपका वीडियो भी हो गया, देन अगेन यहाँ कीबोर्ड अगर कुछ भी सिस्टम है, तो अर्लियर जैसे मैं स्टार्ट कर रहा था लेक्चर से पहले, तो एक बार ये जो भी मैंने ओपन कर रखा था सारी स्लाइड्स या जो भी, वो क्या एक बार सिस्टम पूरा हैंग हो गया, तो अगेन आई हैव टू रिस्टार्ट. ठीक है, तो वो कहाँ पे होगा ऑप्शन, वो भी रिस्टार्ट का, रिकवरी हो गया, रिस्टार्ट मीन्स रिकवरी हो गया, तो अगेन एक स्टेटस शो कर रहा है, जैसे अगर हैंग हो जाता तो वहाँ पे कोई स्टेटस नहीं आ रहा है, बट देयर शुड बी ए सिस्टम स्टेटस. ओके, प्रॉपर सिस्टम स्टेटस रिफ्लेक्ट होना चाहिए, नहीं तो वो यूजर सिस्टम यूजफुल नहीं है. ओके, सो देयर इज नो वे फॉर यूजर टू नो इफ ही नीड्स टू वेट और कंटिन्यू टू द नेक्स्ट पेज. जैसा कि मैंने बताया हैंग में होता है, तो वैसे ही यहाँ पे क्या है कि उसको यूजर को कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो वहां पे यूजर क्या है कंफ्यूज हो सकता है. देन दिस प्रिंसिपल स्टेट्स दैट द यूजर शुड नो व्हाट्स गोइंग ऑन इनसाइड द सिस्टम. ठीक है, कुछ प्रोसेस चल रहा है, कुछ भी इनसाइड बैक एंड प्रोसेस चल रहा है, तो वो भी रिफ्लेक्ट यूजर को इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए. ठीक है, जस्ट जैसे अगर हम कुछ भी सर्च कर रहे हैं गूगल पे, ओके, तो आप जैसे ही सर्च करोगे तो यहाँ पे साइड में कुछ ना कुछ, जैसे गूगल को ही हम अगर ओपन करते हैं, जैसे जस्ट लाइक यहाँ पे मैं अगर गूगल को ओपन करता हूँ अगेन, तो यहाँ पे कुछ रिप्लाई आएगा साइड में. ठीक है, तो कि वो लिंक हो रहा है, ठीक है, डीड या कुछ भी, तो इस तरह से एक यूजर का फीडबैक स्टेटस शो होना चाहिए सिस्टम का, जो भी सॉफ्टवेयर है या हार्डवेयर. ओके, सो वी नीड टू गिव ए फीडबैक ऑफ हिज हर एक्शन विथ ए रीजनेबल टाइम, एंड दिस फीडबैक इज नॉर्मली एसोसिएटेड विथ पॉइंट्स ऑफ एक्शंस एंड कैन बी प्रोवाइडेड यूजिंग सम कलर चेंजेस, लोडर, टाइम लैप्स ग्राफिक्स. ओके, तो कुछ भी रिफ्लेक्शन होना चाहिए कि फीडबैक में, कि वो क्या हो रहा है, लाभ उसमें वेट करना है, कुछ भी जो भी है वो भी वहाँ पे, या टाइम जो भी है रिमेनिंग टाइम है कि कितना टाइम लगेगा, वो भी वहाँ पे शो हो सकता है. तो यहाँ पे एग्जांपल है, वन एग्जांपल इज ट्विटर मेकिंग ए स्मूथ स्विस साउंड. ओके, व्हेन ए ट्वीट इज बीइंग पोस्टेड, एक साउंड होगा स्विस वाला, ठीक है, जब ट्वीट जब पोस्ट होगा ट्विटर पे. देन अनदर एग्जांपल इज गूगल ड्राइव शोइंग द स्टेटस ऑफ डॉक्यूमेंट अपलोड. ठीक है, गूगल आप ड्राइव पे कुछ अपलोड कर रहे हो तो या डाउनलोड कर रहे हो तो उसका स्टेटस शो करेगा. तो जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल में दिया हुआ है कि माय ड्राइव में, तो अपलोड के लिए ऑप्शंस है, तो यहाँ पे एक स्टेटस शो कर दिया कि कंप्लीट अपलोड हो गया. ओके, अगर यहाँ पे ये कलर जो मीन्स कलर अगर हाफ ही होता तो मीन्स की प्रोसेस चल रहा है, और कंप्लीट होने पर क्या हो गया, अपलोड हो गया. ठीक है, देन सेम यहाँ पे एक यहाँ पे अलग से फोल्डर में भी शो करेगा कि आपका अपलोड हुआ या नहीं हुआ, या सिलेक्ट हुआ है कि नहीं हुआ है. ठीक है, देन मैच बिटवीन सिस्टम एंड रियल वर्ल्ड. ओके, सेकंड क्या है आपका, मैच बिटवीन सिस्टम एंड द रियल वर्ल्ड. ठीक है, सो अब सिस्टम रियल वर्ल्ड मीन्स कि यूजर्स डिफरेंट हो सकते हैं, डिफरेंट कंट्रीज से रिलेटेड हो सकते हैं, डिफरेंट लैंग्वेज यूज कर सकते हैं. ठीक है, यूजर्स तो उनको इन्फॉर्मेशन या उनको जो भी है क्या उनकी लैंग्वेज या उनके वे में उनको क्या है रिस्पॉन्ड देना सिस्टम को. ठीक है, तो मोस्टली क्या होता है कि साइन अप का एक होता है. ठीक है, कहीं पे भी आप अगर कोई साइट पे विजिट करते हैं देन वहाँ पे क्या होता है, एक रजिस्ट्रेशन के लिए साइन अप होता है. तो मोस्टली जितनी भी जो है साइट्स वो क्या साइन अप यूज करती है. ठीक है, देन जो अर्लियर जो भी बिजनेस जो ऑनलाइन इंटरनेट पे जो भी साइट थी वो मोस्टली यहाँ से साइन अप वर्ड को ही उन्होंने क्या किया है स्टैंडर्ड बना लिया, तो ये साइन अप यूज में लिया जाता है. बट नाउ क्या अभी जो भी कुछ भी एप्लीकेशंस जो है कि जो यूजर टारगेटेड होती है, ठीक है, तो वो उनके वे में उसको रिप्रेजेंट करती है. ठीक है, सो इट इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट फॉर द एप्लीकेशन टू स्पीक द लैंग्वेज ऑफ द टारगेट यूजर बेस. अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है नील पटेल वाला कि उसने साइन अप की जगह क्या कर दिया, ए मैसेज टाइप कर दिया कि यस आई वांट नेल टू टीच मी हाउ टू ग्रो माय बिजनेस. ठीक है, तो ये एक यू कैन से इंटरेक्शन हो गया यूजर से. ठीक है, सो इट सेट्स द कॉन्टेक्स्ट एंड स्पीक्स द एवरीडे
लैंग्वेज, जो नॉर्मल लैंग्वेज में यूज होता है वो क्या वर्ड पूरा इन्होंने एज ए साइन अप के लिए यूज कर लिया। ठीक है, यहाँ पे कुछ भी है बट अगर यूजर को कुछ भी देखना है उसको, मतलब सबसे ज्यादा जो इम्पोर्टेंट जो इंटरेस्ट जो होगा स्टेटमेंट पे वो कहाँ पे होगा, यहाँ पे, यस आई वॉन्ट नेल टू टीच मी हाउ टू ग्रो माई बिजनेस, बिकॉज बिजनेस ओरिएंटेड जो भी वर्क होगा वो यूजर उसको क्लिक करेगा। ओके, उस ऑप्शन को क्लिक करेगा। तो यहाँ पे आपका सेकेंड जो है मैच बिटवीन सिस्टम एंड रियल वर्ल्ड, यानी आपका यूजर इंटरफेस भी क्या होना चाहिए, रियल वर्ल्ड कंपेटिबल होना चाहिए। ओके, देन थर्ड क्या है, यूजर कंट्रोल एंड फ्रीडम। तो दिस प्रिंसिपल टॉक्स अबाउट गिविंग द यूजर यूजर द फ्रीडम टू नेविगेट एंड परफॉर्म एक्शंस। तो द फ्रीडम टू अनडू एनी एक्सीडेंटल एक्शंस। ओके, देन दिस प्रिंसिपल्स कैन बी बेस्ट इलस्ट्रेटेड बाय द जीमेल फ्लैश मैसेज। तो अगर आप जैसे जीमेल पे कुछ करते हो और एक्सीडेंटली डिलीट सम मैसेजेस और आपका मेल, तो आपको यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक अनडू का ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, अगर आप उस कन्वर्सेशन को मूव करते हैं या उसको डिलीट करते हैं तो आपके पास क्या मैसेज आएगा, द कन्वर्सेशन हैज बीन मूव्ड टू ट्रेस और एनी फोल्डर। तो आपको यहाँ पे क्या हो जाएगा, अनडू का एक मैसेज हो जाएगा। अगर आप उसको क्लिक करोगे अनडू पे तो आपका वापस जो भी मैसेज है वो वापस क्या हो जाएगा, बैक टू ओरिजिनल पोजिशन हो जाएगा। ठीक है, तो ये एक्शन क्या होगा कि एक्सीडेंटली अगर कुछ भी एक्शन परफॉर्म हो रहा है यूजर के थ्रू तो उसको क्या करेगा, प्रोवाइड ऑल्सो द फ्रीडम टू यूजर दैट कि वो अंडू करना चाहता है या उस ऑपरेशन को कंप्लीट करना चाहता है। ओके, देन अगेन एग्जाम्पल इज फेसबुक चेकिंग। ठीक है, इसमें कि क्या है, कैंसल कैंसल हो जाता है कहीं पे बाय मिस्टेक, तो वहाँ पे क्या होगा, वो रिफ्लेक्ट करेगा। ठीक है, कि उसको कुछ जो भी है से समथिंग अबाउट दिस लिंक और जो भी है यहाँ पे एक तरह का वो मैसेज। ओके सॉरी, जैसे यहाँ पे इन्होंने बाय एक्सीडेंटली ओके क्या हो गया कि यहाँ पे इन्होंने कैंसिल कर दिया कुछ भी जो भी है मैसेज। ठीक है, देन यहाँ पे क्या हो जाएगा, उसको या तो डिस्कार्ड के लिए मैसेज आएगा या फिर उसको कीप रखना है। ठीक है, डिस्कार्ड द पोस्ट और कीप दैट पोस्ट। ठीक है, क्लियर है सबको, क्या है हमारा जो थर्ड, यूजर कंट्रोल एंड फ्रीडम। तो यूजर को कंट्रोल प्रोवाइड हो रहा है थ्रू सिस्टम। ठीक है, सॉफ्टवेयर हो सकता है और हार्डवेयर का भी हो सकता है। ओके, एरर सो मैसेज करेगा। ठीक है, देन फोर्थ है आपका कंसिस्टेंसी एंड स्टैंडर्ड। तो कंसिस्टेंसी इज द की, मेन की। ओके, कि आपको जो भी है प्रोसेस उसमें नेक्स्ट स्टेप कंटिन्यूस होना चाहिए और अगर एंड हो गया है तो आपका लास्ट सबमिट या आपका क्या कहते हैं एंड जो भी मैसेज होगा या बटन होगा वो प्रेस होगा। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे है ए सबमिट बटन इज वन पेज शुड लुक द सेम अक्रॉस द साइट ऑन एनी पेज। ठीक है, सेम बटन यूज हो रहा है सबमिट, तो और मोस्टली क्या है जितनी भी साइट्स हैं वो क्या यूज करती है, सबमिट बटन यूज करती है। बट समटाइम्स सम साइट्स विल रिफ्लेक्ट अदर मैसेज ऑल्सो। ओके, सबमिट की जगह एंड भी कर सकती है, दूसरा कोई और मैसेज हो सकता है। ठीक है, सो इफ यू शो द डाटा इन ए पर्टिकुलर टेबल फॉर्मेट ऑन वन पेज इट शुड लुक लाइक द सेम and the next time data is being shown in tabular format. ठीक है, and जैसे यहाँ पे header का भी, if the header is displayed in a certain way on the public pages it should be the same when he see logs in. तो submit button important है कि आप use करना चाहते हो या उसकी जगह कोई और option use करना चाहते हो। ठीक है, और different pages या different form या different you can say interaction के लिए आप use कर सकते हो इसको। ठीक है, then again एक और है लाइक बटन। ठीक है, जो कि फेसबुक का है जो स्टैंडर्ड हो गया। ठीक है, सक्सेसफुल हो गया, तो लाइक जो है अब दूसरी जितने भी ऐप हैं या सॉफ्टवेयर है वो भी लाइक क्या है यूज करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो फेसबुक का लाइक है वो क्या है, इन्होंने दूसरी जो है क्या कहते हैं लिंक्डइन, उन्होंने भी इसको क्या फॉलो किया और फेसबुक जो लाइक वाला बटन है वो उन्होंने प्रोवाइड किया यूजर को। देन गूगल ने थोड़ा सा डिफरेंस क्या कर दिया, जैसे मैंने बताया कि सबमिट की जगह आप एंड या कुछ और भी कर सकते हो, उसी तरह गूगल ने क्या कर दिया, प्लस वन। ठीक है, लाइक के लिए क्या कर दिया उन्होंने, प्लस वन। ठीक है, अब वो कौन सा सक्सेसफुल है कौन सा अनसक्सेसफुल अकॉर्डिंग टू यूजर, वो आप यूजर्स डिपेंडेंट है और अगेन वो यूजर एक्सेप्ट करता है कि नहीं, एक्सेप्टिंग टेस्टिंग के थ्रू। ठीक है, तो यहाँ पे दो ऑप्शन हो गए आपके, लाइक प्लस वन और अगेन सबमिट और एंड या जो भी ऑप्शन है, और कलरिंग भी डिफरेंट हो सकता है। ठीक है, कलर भी डिपेंड करेगा, आपको कलर
के उसको कलर के थ्रू भी यू कैन शो दैट सम ऑपरेशंस टू परफॉर्म. ओके, कलर भी आपका इम्पोर्टेंट हो सकता है. ठीक है, एक ग्रीन कलर मोस्ट इम्पोर्टेंट रहता है, ग्रीन हमेशा रहता है. अगर पिंक पॉजिटिव होता है तो ग्रीन ही रहेगा. ठीक है, ये आपका क्या हो गया, कंसिस्टेंसी एंड स्टैंडर्ड्स, एक रूल फॉलो हो गया. या तो सबमिट वाला रूल हो गया, या एंड वाला रूल हो गया, या फिर लाइक वाला रूल हो गया. देन फिफ्थ है आपका प्रिवेंशन, एरर प्रिवेंशन, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है. ठीक है, तो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है यहाँ पे आपका कि गूगल सर्च का. ठीक है, तो अगर आप कुछ टाइप करते हो, ठीक है, तो आपको क्या रिफ्लेक्ट देता है, अगर आपने जैसे अभी मैं टाइप मिस्टेक कर, क्या कहते हैं, स्पेलिंग मिस्टेक की है मैंने यहाँ पे, बट इट विल नॉट शोइंग दैट मिस्टेक. ओके, ये जो आपका पीडीएफ वाला जो फॉर्मेट है यहाँ पे, ये क्योंकि स्पेलिंग मिस्टेक है उसने शो नहीं की. बट गूगल में क्या होता है, आपका स्पेलिंग मिस्टेक शो कर देता है और ऑप्शंस भी बता देता है कि आप क्या करना चाह रहे हो. ठीक है, तो सम वर्ड प्रोसेसर जो भी सॉफ्टवेयर है वो भी कुछ लेवल पे क्या है, डिक्शनरी या जो भी सपोर्ट प्रोवाइड कराते हैं, जिससे कि आपका जो भी स्पेलिंग मिस्टेक या जो भी अदर है वो क्या हो सकता है, करेक्ट हो सकता है. ठीक है, सो आउटलुक जो है, आउटलुक तो हाउ मेनी टाइम्स डिड आउटलुक रिमाइंड्स यू दैट देयर इज नो अटैचमेंट इन द मेल. तो आउटलुक रिलेटेड जो मेल सर्वर है उसके लिए है. तो सेम आपका गूगल मेल के केस में भी आप क्या कर सकते हो, वहाँ पे भी ये जो है, अगर आपका क्या कहते हैं अटैचमेंट है या कुछ भी है तो उसको स्कैन करना है, तो उसके रिगार्डिंग भी क्या हो सकते हैं, वो प्रोवाइड कराएगा एरर प्रिवेंशन. ठीक है, कि आपको उसको डाउनलोड करना है या नहीं करना है. ठीक है, तो वो भी एक तरह से क्या है, एरर प्रिवेंशन हो सकता है. ठीक है, और यूजर को अलर्ट करना जस्ट टाइप कि भाई अगर वो डॉक्यूमेंट स्कैन है या नहीं है, तो उस केस में क्या है, वो यूजर को अलर्ट करेगा, तो वो एरर प्रिवेंट हो सकती है वहाँ पे उस लेवल पे. ठीक है, अगर एक बार डाउनलोड हो गया, अगर कुछ भी जो भी डॉक्यूमेंट इफेक्टेड है, तो उस केस में फिर एरर प्रिवेंट नहीं हो सकती. ओके, देन इफ सेट सम रूल्स फॉर द फॉर्मेट फॉर यूजर पासवर्ड. ठीक है, अगर जो भी सिस्टम है उसके यूजर पासवर्ड को एक फॉर्मेट में सेट है, फिक्स है, कि आपको पहले यूजर नेम प्रोवाइड कराना है, देन आपको पासवर्ड देना है. ठीक है, या अगेन आपको पासवर्ड चेंज करना है, तो उस केस में भी आपको क्या करना पड़ेगा, एक हेल्प प्रोवाइड करनी पड़ेगी, जस्ट लाइक हेल्प फॉर प्रिवेंटिंग एरर्स. ठीक है, तो बिफोर गोइंग टू क्लिक बटन क्या होना चाहिए, कि वहाँ पे कुछ मैसेज होगा कि आपका पासवर्ड, जैसे आपने बिल्कुल शॉर्ट कर दिया, तो वो क्या है, पासवर्ड स्ट्रेंथ शो करेगा. ठीक है, तो उससे यूजर को क्या होगा, आइडेंटिफाई होगा कि वो कहाँ पे अभी रॉन्ग है. अगर वो शॉर्ट करना चाहता है बात अलग है, बट अगर उसको लगता है कि सिस्टम एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, तो वो ही और सी कैन चेंज द पासवर्ड अगेन. ठीक है, और अगेन वो नया पासवर्ड उसमें सबमिट कर सकते हैं. ठीक है, तो ये तो हो गया एरर प्रिवेंशन. देन रिकॉग्निशन रेदर देन रिकॉल. ठीक है, कुछ ना कुछ बेटर सजेस्ट करना है यूजर को, ऑप्शंस देना है उसको कि वो उस लेवल पे जाए, नेक्स्ट लेवल पे जाए, और उसको एक्सपर्टाइज करे. ठीक है, उसको रिमेम्बर रखे कि भी उसको इतना करना है, तो कुछ ना कुछ यूजर उसकी हेल्प, सिस्टम उसकी हेल्प करेगा. ठीक है, यूजर इस लेवल पे वर्क करे कि उस अगर एक्सपर्ट लेवल पे भी जा रहा है या नॉर्मल यूजर भी है, तो उसको कुछ ना कुछ रिफ्लेक्शन और रिप्लाई होना चाहिए फ्रॉम द सिस्टम. ठीक है, सो इट इज ऑलवेज बेटर टू सजेस्ट द यूजर ए सेट ऑफ ऑप्शंस देन टू लेट हिम रिमेम्बर. ठीक है, उसकी मेमोरी पे जो भी है ज़्यादा जोर नहीं आना चाहिए. ठीक है, अगर उसको याद नहीं है और अगर वो बहुत टाइम के बाद उस सिस्टम से इंटरेक्ट कर रहा है, तब भी उसको क्या कुछ हेल्प प्रोवाइड होनी चाहिए. ठीक है, और उसको कंप्लीट कुछ मतलब कंप्लीट पूरा प्रोसेस उसको नहीं मतलब वापस करना, या फिर उसको स्टेप्स प्रोवाइड होने चाहिए कि भी नेक्स्ट टू नेक्स्ट क्या होना चाहिए. तो गेमिंग सबसे बेस्ट एग्जांपल है, गेमिंग में हमेशा रिप्लाई होता है कि नेक्स्ट आपको क्या करना है, या जो भी उसका गाइडेंस होती है. ठीक है, या फिर उसमें स्टोरी टेलिंग होता है कि भी नेक्स्ट टू आपको क्या करना है. अगेन एक लेवल के बाद फिर वो यूजर डिपेंडेंट हो जाता है गेम. ठीक है, तो सेम रिकॉग्निशन रेदर रिकॉल विल बी यूज हियर. ओके, तो गोल इज टू मिनिमाइज द एप्लीकेशन ऑफ यूजर मेमोरी. ठीक है, कि यूजर कम से कम अपनी मेमोरी का यूज करें टू डू सम वर्क. तो यहाँ पे कोरा का है एग्जांपल. ठीक है, कोरा क्या करती है, लेट्स यूजर पिक्स द टॉपिक्स ऑफ इंटरेस्ट फ्रॉम ए लिस्ट ऑफ ऑप्शंस. वो लिस्ट ऑफ ऑप्शंस प्रोवाइड करती है
ठीक है, देन देन आस्किंग रेदर देन आस्किंग यूजर, ठीक है, वो कुछ क्वेश्चन भी पुट कर सकती है और ऑप्शंस भी प्रोवाइड करा सकती है, और देन वो यूजर जो भी चाहता है, ठीक है, वो उसको सिलेक्ट करेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ यहाँ पे ओके ओके सॉरी यहाँ पे कोरा क्या है कि कोरा लेट्स यू पिक द टॉपिक्स ऑफ इंटरेस्ट फ्रॉम अ लिस्ट ऑफ ऑप्शंस रेदर देन आस्किंग यू टू टाइप ऑल ऑफ देम व्हिच वुड हैव बीन डिजास्ट्रस। ओके, तो सिंपल एक एग्जांपल कि आपको क्या टाइप करना है, तो उससे रिलेटेड वो ऑप्शन शो कर देता है, तो आपको पूरा उसको टाइप नहीं करना है। तो यू अगेन वो गूगल में भी ऐसा ही ऑप्शन है कि आपको अगर सिंपल कुछ टेक्स्ट आप कर रहे हो तो वो कंप्लीट सेंटेंस आपको प्रोवाइड करा सकता है, या आपको जो भी सर्च करना है उससे रिलेटेड वो टॉपिक को आपको कम्प्लीटली ऑप्शंस में शो करेगा। तो सेम कोरा में भी ऐसा ही है और गूगल में भी ऐसा ही है। ओके, देन सेवन्थ है आपका फ्लेक्सिबिलिटी एंड एफिशिएंसी ऑफ यूज, ठीक है। सो इंटरफेस शुड बी फ्लेक्सिबल ट्रांसफॉर्मिंग इटसेल्फ बिटवीन ए नोवाइस यूजर एंड एडवांस यूजर, दोनों के लिए क्या होना चाहिए, फ्लेक्सिबल होना चाहिए, ठीक है। नॉर्मल जो है स्टार्टिंग यूजर है और एडवांस यूजर एक्सपर्ट यूजर है, तो दोनों के लिए क्या इंटरफेस होना चाहिए, फ्लेक्सिबल, ठीक है। And one frequents these options while installing a new software that asks if the user wants to go ahead with default installation or customization. तो आपका जैसे installation process हो रहा है या आप किसी जैसे internet पे भी जा रहे हैं, ठीक है, तो अब मैं जैसे यहाँ पे read कर रहा हूँ, यहाँ पे page पे read कर रहा हूँ, तो यहाँ पे एक option और हो सकता था कि यहाँ पे कुछ hyperlink होता है या कुछ next level पे होता है, तो वो मैं click कर सकता था, ठीक है। यहाँ पे जैसे मेरे को यहाँ पे स्क्रोल करना पड़ रहा है, उसकी जगह क्या होता, नेक्स्ट पेज टू नेक्स्ट पेज ऑप्शन होता, तो वन बाय वन हमारे जो 10 ह्यूरिस्टिक हम अलग डिफरेंट डिफरेंट पेजेस पे भी व्यू कर सकते थे, ठीक है। देन एन एडवांस यूजर चूजेज ए कस्टम इंस्टॉलेशन टू कट आउट द अननेसेसरी सर्विसेज, ठीक है। तो एडवांस यूजर क्या कर सकता है, कुछ इंस्टॉलेशन स्टेप्स को नेग्लेक्ट कर सकता है, ठीक है, बिकॉज की अननेसेसरी सर्विस है तो सबको इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो दोनों ऑप्शन मिल रहे हैं इंटरफेस में फ्लेक्सिबिलिटी से, यूजर एडवांस और न्यू यूजर दोनों को, ठीक है। देन हियर इज एग्जांपल रिलेटेड टू एंड्रॉइड, ओके, तो यहाँ पे क्या है, एन एग्जांपल ऑफ सेटिंग अप एक्सचेंज ऑन एंड्रॉइड विच हाइड्स द कॉम्प्लेक्स फीचर्स अंडर एडवांस, ठीक है। तो नॉर्मल यूजर के लिए क्या है ऑप्शन है, 1, 2 एंड 3, ठीक है। देन जो एडवांस यूजर होगा उसके लिए क्या होगा, एडवांस सेटिंग का ऑप्शन होगा, ठीक है। जब भी एंड्रॉयड इंस्टॉल कर रहे हैं या कुछ भी और एंड्रॉयड से रिलेटेड एप्लीकेशन कर रहे हैं वर्क, तो उस पर न्यू यूजर के लिए ऑप्शंस लिमिटेड होंगे और एडवांस यूजर के लिए सेपरेटली ऑप्शंस होगा कि दे कैन गो टू एडवांस सेटिंग, ठीक है। देन एट्थ है आपका एस्थेटिक एंड मिनिमलिस्ट डिज़ाइन, ओके, यहाँ पे आपका क्या है, वही डिज़ाइन से रिलेटेड है कि ईजी होना चाहिए। तो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है गूगल का, ठीक है। तो प्रायोरिटाइजेशन कम्स टू प्ले व्हेन दिस एस्पेक्ट इज बीइंग कंसीडर्ड, ओके, फॉर द डिजाइनर और द डेवलपर ऑल द इंफॉर्मेशन दैट्स बीइंग प्रेजेंटेड ऑन द पेज इज रिलेवेंट, ठीक है। एंड अगेन प्रोडक्ट मैनेजर्स नीड टू आस्क द एंड यूजर इफ इट इज सो, तो यूजर्स यूजेबिलिटी इंजीनियरिंग यहाँ पे वर्क करेगी, यूजर्स क्या चाह रहा है, ठीक है, वॉट यूजर वॉन्ट्स फ्रॉम दैट सिस्टम या इंटरफेस या इंटरेक्शन जो भी हो रहा है। तो सबसे बेस्ट है गूगल हैज बीन रजिस्टरिंग द टेम्पटेशन टू शो मोर इन्फॉर्मेशन ऑन देयर सर्च पेज फॉर ईयर्स, तो सबसे ईजी जो है कि कुछ भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन नहीं देनी, बट कुछ ना कुछ ऐसा ऑप्शन है, जैसे गूगल में इस ऑप्शन है ये वाला आपका कि ये सिंपली है सिंप्लीफाइड जो पेज है, ठीक है, और यहाँ पे एक बार फिर से हमको करना पड़ेगा, ठीक है, गूगल, तो यहाँ पे सिंपल पेज ओपन हो रहा है बट उसमें ऑप्शंस मिल रहे हैं जीमेल इमेजेस और अलग से, अब यहाँ पे ये क्लिक करेंगे तो अदर ऑप्शंस मिल जाएंगे, ठीक है। तो पेज सिंपल है और ऑप्शंस भी अवेलेबल है, देन यहाँ पे लैंग्वेज से रिलेटेड भी है, ठीक है, देन सेटिंग्स भी है, तो मतलब इजीनेस हो गया। देन अगेन सर्च ऑप्शन में भी दो ऑप्शंस हैं, गूगल सर्च, ठीक है, और आई एम फीलिंग लकी, तो दोनों ऑप्शंस हैं, तो वो सिलेक्ट कर सकता है यूजर अकॉर्डिंग टू her requirement, okay. Then interface need to be cleared of unnecessary elements. Unnecessary element नहीं होने चाहिए, ठीक है, और content भी proper आपके होने चाहिए और वो related to product या जो भी page है उससे related होने चाहिए, ठीक है। Other information की जरूरत नहीं है, वो hide होनी चाहिए, ठीक है।
ठीक है। अगर कोई एडवांस उसमें जाना चाह रहा है, डिटेल में जाना चाहता है, तो वो उसमें जो भी नेक्स्ट जो भी बटन होगा, ठीक है, लर्न मोर या जो भी है, तो यहाँ पे एप्पल, जैसे एप्पल प्रोवाइड्स ओनली द बेसिक इन्फॉर्मेशन ऑफ फीचर्स हाइडिंग एडिशनल इन्फॉर्मेशन अंडर लर्न मोर। तो जैसे वहाँ पे हमने एडवांस सेटिंग देखी थी, वैसे ही ये क्या है, अगर मोर डिटेल्स हैं और यूजफुल नहीं है, बट अगर कोई उसको देखना चाहता है, और मोस्टली सबसे जो इम्पोर्टेंट होता है वो क्या होता है कि जो भी कोड ऑफ कंडक्ट है, ठीक है, या जो भी सॉफ्टवेयर रिगार्डिंग, या उसके जो क्या कहते हैं लाइसेंस रिगार्डिंग जो भी होते हैं डिटेल होती है, वो हमेशा हाइड होती है। जिसको उसको एक्सेप्ट करना है या उसको व्यू करना है, तो वो जाके उसको देख सकता है, ठीक है। देन नाइन्थ है, हेल्प यूजर्स रिकॉग्नाइज, डायग्नोज एंड रिकवर फ्रॉम एरर्स। ओके, तो एरर्स आर इनएडवर्टेंट इन द यूजर्स जनरी। ओके, और एक चेक नीड्स टू बी मेड इफ द दोज एरर्स आर बीइंग एक्सप्लेन टू द यूजर इन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज। तो एरर्स अगर आ रही है, तो उससे रिलेटेड हेल्प या उससे रिगार्डिंग मैसेज या उसका जो भी डायग्नोसिंग जो भी प्रोसेस है, वो यूजर को क्या होना चाहिए, इजीली अवेलेबल होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे एग्जांपल है कि यूजर नेम और पासवर्ड से रिगार्डिंग ही है, कि जैसे ही अगर उसने कुछ रॉन्ग टाइप किया है, ठीक है, या तो यूजर नेम रॉन्ग किया है या पासवर्ड, तो उस दोनों के केस में भी वो क्या मैसेज होगा, इनवैलिड यूजर नेम और पासवर्ड, ठीक है। तो यूजर उससे मिल रही है इन्फॉर्मेशन, फीडबैक मिल रहा है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ क्या है, प्रॉब्लम है। तो उसके रिगार्डिंग अगर उसको पासवर्ड फॉरगेट हो गया है, तो फॉरगेट जो पासवर्ड ऑप्शन है उसमें जा सकता है, ठीक है, या चेंज जो भी लॉगिन है उसको यूजर नेम के लिए जा सकता है। तो उसमें भी फीडबैक में क्या होगा कि अगर वो कुछ रॉन्ग टाइप भी कर देता है, तो क्या हो जाएगा, यूजर नेम इज इनवैलिड या पासवर्ड इज रॉन्ग, और अगेन ट्राई, ठीक है, अगेन ट्राई का ऑप्शन आ जाएगा, जिससे कि अगेन वो लॉगिन पेज पे चला जाए, ठीक है। देन एक और एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल ऑफ हाउ मेल चिम्प इज हैंडलिंग दिस सिनेरियो। तो एक एप्लीकेशन है मेल चिम्स, तो वहां पे वो पूरा जो भी है क्या है डिटेल नहीं देखे कि भाई आपके यूजर नेम और पासवर्ड की जगह क्या दे रहा है, सॉरी वी कुड नॉट फाइंड एन अकाउंट विद दैट यूजर नेम। यानी वो डायरेक्ट यूजर को मैसेज रिफ्लेक्ट कर रहा है कि इस रिले जो भी यूजर नेम उसने टाइप किया है, उससे रिलेटेड उसका अकाउंट यहाँ पे नहीं है, ठीक है। और अगर जो पासवर्ड में अगर वो रॉन्ग कर रहा है, यानी दोनों के लिए उन्होंने क्या कर दिया, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट मैसेज कर दिए, यूजर नेम के लिए अलग कर दिए और पासवर्ड के लिए उन्होंने दोनों अलग कर दिए, ठीक है। तो पासवर्ड के लिए फिर क्या मैसेज, कंप्लीट मैसेज दे रहा है, सॉरी द पासवर्ड इजंट राइट, ठीक है। इस केस में यूजर नेम तो राइट है, बट पासवर्ड क्या है, वो राइट नहीं है, ठीक है। देन लास्ट वन इज हेल्प एंड डॉक्यूमेंटेशन। तो ये आपको पता ही है, सब जितने भी सॉफ्टवेयर हैं उसके हेल्प या डॉक्यूमेंटेशन अवेलेबल होता ही है। अगर वो उस सॉफ्टवेयर या सिस्टम पे नहीं होके अगर डॉक्यूमेंटेशन नहीं है या हेल्प नहीं है, तो ऑनलाइन भी आपको क्या है, आपको हेल्प और डॉक्यूमेंटेशन अवेलेबल हो सकता है। तो यहाँ पे एग्जांपल दिया है गो डैडी वाला, तो सभी में हेल्प और रहता ही है, ठीक है। तो ये आपका हो गया आपका ह्यूरिस्टिक्स, 10 ह्यूरिस्टिक्स, ठीक है। क्लियर है सबको, एनी क्वेरी रिलेटेड टू दिस 10 ह्यूरिस्टिक्स, नेल्सन्स 10 ह्यूरिस्टिक इवोल्यूशन। थोड़ा ये लेंदी था, लेकिन ये 10 इसलिए मैंने आज यही टॉपिक कवर किया। हेलो, यस सर, ठीक है, बच्चे कम हो गए, वैसे 38 ही रह गए। ओके, तो अटेंडेंस तो आपका जैसे जैसे जिन्होंने एक्सेप्ट कर दिया वो कंसिडर हो जाएगी एक बार, तो ठीक है, नेक्स्ट टाइम और देखेंगे किस तरह से हम करेंगे। और एक और चीज है कि आपको अभी कोई क्वेरी हो इससे 10 ह्यूरिस्टिक्स, वैसे तो मैंने काफी एग्जांपल जो इसमें थे ऑनलाइन जो बता दिए हैं, ठीक है, तो क्लियर होगा सबको। ओके, अटेंडेंस का भी देखते हैं हम, ठीक है ना। उससे पहले मैं एक और चीज बता देता हूँ आपको, और मैं इसमें आपके गूगल क्लासरूम में भी इसको शेयर कर दूंगा, जिससे कि आपको SCI रिलेटेड जो भी डिटेल है कि किस तरह से वो डेवलपमेंट हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे एक है हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन कंप्यूटर इंटरेक्शन। ओके, तो यहाँ पे ये आपको क्या मिलेगा, वेयर डिड SCI इनोवेशन एंड फिलोसफी कम फ्रॉम, ठीक है, हु वेयर द मेजर पर्सनालिटीज एंड व्हाट वेयर द इम्पोर्टेंट सिस्टम्स, ठीक है, जो पास्ट में थे, देन जो आपके अभी फ्यूचर और करंट, फ्यूचर करंट में है और फ्यूचर में क्या हो सकता है पॉसिबिलिटीज, एंड हाउ डिड आइडियाज मूव फ्रॉम द लेबोरेटरी टू द मार्केट।
तो आपको ये जो भी हिस्ट्री है उससे आइडेंटिफाई हो जाएगा कि ये जो ह्यूरिस्टिक्स है, 10 ह्यूरिस्टिक्स हैं और जो भी डिज़ाइन या डेवलपमेंट हो रहा है एसीआई में वो किस लेवल पे हो रहा है, ठीक है, और आपकी जो क्या कहते हैं सिलेबस वो कवर कर रही है कि नहीं कर रही है, ठीक है। तो वो चीज़ आपको यहाँ पे अवेलेबल मिल जाएगी। अगेन यहाँ पे जो है इनपुट आउटपुट डिवाइस रिगार्डिंग, जो इंटरफेस रिगार्डिंग है वो डिटेल है कि अर्ली डेज में क्या था आपका, ठीक है, इनपुट में क्या था, देन आउटपुट में क्या था, ओके। तो मैंने अर्लियर बताया आपका अर्ली जो स्टार्टिंग में था वो क्या है, कनेक्टिंग वायर्स था, देन लाइट्स ऑन डिस्प्ले, यानी एलईडी लाइट्स होती थी, ठीक है, या दूसरी जो भी लाइट्स जो भी उसमें डिस्प्ले में होती थी, देन पेपर टैप और पंच कार्ड आया, ठीक, देन आउटपुट में क्या ओनली पेपर होता था जो भी उसको फिर अगेन उसको डिकोड करते थे, ठीक है। देन नेक्स्ट जो आया वो कीबोर्ड और टेलिस टाइप आया। तो उसी तरह अब जो आपके कीबोर्ड क्या है चेंज, जो अर्लियर कीबोर्ड थे उसमें चेंज हो गया, तो कीबोर्ड में आपकी डिफरेंट डिफरेंट कीज आ गई, ठीक है, स्क्रोलिंग के लिए माउस आ गया आपका। देन अब जो आने वाला है फ्यूचर में वो क्या है, डाटा ग्लव्स हैं और जो आपका क्या कहते हैं वर्चुअल रियलिटी है, वीआर है, ठीक है, तो वो सब यूबिक्यूटस कंप्यूटिंग है, ठीक है, और मल्टीमीडिया है, और अगेन यहाँ पे कुछ जो नहीं लिखा है वो क्या है, एआई रिलेटेड एससीआई, तो वो आप यहाँ से देख सकते हो। तो ये मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा उसमें गूगल क्लासरूम में, और ऑनलाइन भी ये अवेलेबल है। आपको सिंपली क्या टाइप करना है, हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन कंप्यूटर इंटरेक्शन, तो आपको ये सॉफ्ट कॉपी पीडीएफ मिल जाएगी, ओके। और इसके बाद आपको क्या मिल जाएगा, जो एससीआई की इंपॉर्टेंस क्या है वो आपको आइडेंटिफाई हो जाएगी, ये सब जो भी आप पढ़ोगे या देखोगे। और इसमें ज़्यादा थियरी नहीं है, ओनली मतलब डायग्राम्स है ज़्यादातर, तो आपको क्लियर हो जाएगा किस तरह के इंटरफेस थे लिए, ओके। तो नाउ 37, ठीक है, तो एक बार अटेंडेंस के लिए जो भी आपने यहाँ पे क्या कहते हैं एक्सेप्टेंस किया है उसको कंसिडर कर लेंगे, जो भी गूगल मीट के लिए जिसने एक्सेप्टेंस किया है, ठीक है, वो यहाँ हो ही जाएगा, ठीक है, काफ़ी बच्चों ने कर दिया है, ठीक है, तो वो कंसिडर कर लेंगे हम, ओके ओके। एनी क्वेरी रिलेटेड टू आवर टॉपिक जो कि डिस्कस हो चुका है अभी, अगर नहीं है तो आप नो करके मैसेज कर दो, ठीक है, देन वी विल एंड आवर क्लास हियर, ओके, ठीक है। तो वन बाय वन आप डिस्कनेक्ट हो सकते हो, यू कैन एग्जिट फ्रॉम दिस गूगल मीट क्लास। जो अभी अभी ज्वाइन हो रहे हैं ना तो उनका नहीं होगा, ठीक है ना, जो ज्वाइन हो रहे लास्ट में, तो अटेंडेंस यहाँ पे जो आ रही है वही हो पाएगी, ठीक है, और टाइम भी शो होगा मुझे कि जिसने क्या किया है, ठीक है, तो अटेंडेंस उसी की वे में कंसीडर होगी। अगर किसी को इश्यू है अटेंडेंस के रिगार्डिंग तो देख लेना बाद में, अभी आपको जो भी है वो नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कर लेंगे, या फिर जो यहाँ पर रिफ्लेक्ट होगा टाइम उसके अकॉर्डिंग रिगार्डिंग होगी, ठीक है। आपको 40 मिनट्स तक का तो करना ही करना है, 40 या 30 मिनट्स का क्लास आपको अटेंड करना ही करना है, ठीक है। लास्ट में जो कर रहे हैं जैसे दिलीप है और ये कौन है सिंह, ठीक है, तो इनका कंसीडर नहीं हो पाएगा। ठीक है,